तो दोस्तों आज हमारी ट्रेन गई है छूट, उसका 100 मिनट में जाना है। रुको जरा, सबर करो। पर मुझे पीने का शौक नहीं, पीता हूँ गम भुलाने को। एक पहले क्या बोला? चल चल चलो जाके इलाज करो अपना। पीने का शौक नहीं, पीता हूँ गम भुलाने को, प्रणवा की याद मिटाने को।